देखिए ये DTH कार्ड है और ये बिल्कुल ऑन है। इसमें ये साउंड ऐसी है, ये 45-58 लगा होता है, लेकिन ये IC भी ठीक है, वोल्टेज भी सारे प्रॉपर बन रहे हैं, फिर भी साउंड नहीं आ रहा है। देखो तो इसमें क्या दिक्कत है, एक छोटा सा रेजिस्टेंस होता है वो इसका शॉर्ट है, और वो रेजिस्टेंस है ये इसको अभी हम शॉर्ट करेंगे चिमटी से, तो देखिए आवाज़ आ जाएगा। भारतीय उपहार उन्हें भेंट किए। तो इसको चेंज करके अभी दिखाता हूँ मैं। पहुंचा सके तो ऐसा क्यों होता है और कहाँ पर किस प्रकार की चले। बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है। बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल विपिन जी। सर अब मैं इस विपिन जी के सवाल को रीफ्रेम करती हूँ और